नमस्कार। भारत की सर्वश्रेष्ठ वेल्डिंग मशीन कंपनी जियोटेक ऊर्जा उषा आपका स्वागत करती है। हमारी कंपनी सन 1968 से उच्च कोटि वेल्डिंग मशीन बनाने के लिए जानी जाती है। इस डेमो में हम आपको मिग वेल्डिंग मशीन का डेमोन्स्ट्रेशन दिखा रहे हैं, जो दुनिया की श्रेष्ठ वेल्डिंग टेक्नोलॉजी में से एक मानी गई है। इसका कारण है इसकी तेज वेल्डिंग करने की क्षमता, जो 1 से 20 मीटर प्रति मिनट की स्पीड से वेल्डिंग कर सकती है। आइए मिग वेल्डिंग मशीन की और जानकारी लेते हैं। मशीन ऑन करें। यह है एम्पेयर मीटर, ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक टॉर्च ऑप्शन। ओपन सर्किट वोल्टेज चेक, गैस आउटपुट चेक, वोल्ट मीटर, कोर्स करंट कंट्रोल, सेकेंडरी ऑन ऑफ, फाइन करंट कंट्रोल, कंट्रोल केबल, वायर फीडर पॉइंट, पॉजिटिव टर्मिनल जो वायर फीडर में जाता है, नेगेटिव टर्मिनल जॉब में, इसमें 2 स्पीड कंट्रोल और इंचिंग बटन वेल्डिंग वायर को ऑटोमेटिक बाहर निकालती है। वायर फीडर वेल्डिंग टॉर्च में से वेल्डिंग वायर को आगे बढ़ाती है। वेल्डिंग वायर के साथ ही CO2 गैस भी टॉर्च के मुंह से बाहर आती है, जो वेल्डिंग को मजबूत करने में सहायक होती है। वेल्डिंग टॉर्च बटन को वेल्डिंग करने के लिए दबाएं तथा रोकने के लिए छोड़िए। यह है गैस आउटपुट रेगुलेटर, CO2 की रीडिंग के लिए फ्लो मीटर तथा दाईं ओर हीटर, जो गैस रेगुलेटर को बर्फ जैसी ठंडी CO2 गैस से बचाता है। आइए अब दिखाते हैं मिग मशीन की वेल्डिंग। ध्यान रखिए कि वेल्डिंग करते समय सेफ्टी का खास ध्यान रखें। वेल्डिंग हेलमेट, ग्लोव्स, इंसुलेटेड शूज तथा यूनिफॉर्म अवश्य पहने। जान है तो जहान है। वेल्डिंग करने के लिए टॉर्च को जॉब से 1 से 3 mm की दूरी पर ही रखकर वेल्डिंग करें। यह बहुत ही सरल और तेज वेल्डिंग प्रक्रिया है। देखते ही देखते जॉब सफाई से वेल्ड हो जाता है। अपना समय निकालकर जियोटेक ऊर्जा उषा मिग वेल्डिंग मशीन का डेमो देखने के लिए हम आपके प्रति अपना आभार प्रकट करते हैं। हम आशा करते हैं कि आप हमें सेवा का मौका अवश्य देंगे। धन्यवाद।